आपने भी कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट जो केवल सुने हैं पर पता नहीं कि कहाँ मिलेंगे और क्या सर्च करना पड़ेगा उनके लिए? तो बस जाना है इस वेबसाइट के ऊपर और इंडिया के सारे साउंड इफेक्ट आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। और मीम्स वाले साउंड इफेक्ट की एक अलग कैटेगरी बना रखी है। जो ट्रेंडिंग रील और यूट्यूब शॉर्ट्स पर चलते हैं वो सारे साउंड इफेक्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। नाम बताने से पहले इस वीडियो को लाइक करके मुझे फॉलो कर लो, और ऐसी और साउंड इफेक्ट की वेबसाइट चाहिए तो नीचे फुल वीडियो का लिंक है, जाके देख लो। तो इस वेबसाइट का नाम है माइंस्टेंट।